بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله Welcome to our first ever Ask Saboor Ahmed episode Saboor Ahmed سے پوچھئے My name is Basalat also known as Adam اور سب سے پہلے میں ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا اور ہمارے آج کے سیشن کا حصہ بنے اور اپنے سوالات ہم تک ارسال کیے سو جزاک اللہ خیر ایوریون اور رائٹ ناؤ ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے بہت ہی اسپیشل گیسٹ کسی تعارف کے محتاج نہیں آئرازون صبور احمد تو چلیے صبور احمد سے بات کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ برادر ہاؤ آر یو ڈوئنگ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ جزاک اللہ خیر الحمد للہ و جزاک اللہ خیر ماشاء اللہ صبور بھائی بیفور وی بگن اوور کیو این اے سیشن میں چاہتا ہوں آپ آئرا آرگنائزیشن کا تعارف کچھ ہمارے ناظرین کے ساتھ کرتے چلیں ٹیل دیم واٹ آئرا از آل اباؤٹ آئرا آرگنائزیشن کیا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے پلیز شیئر ود اور ویئرس بسم اللہ الحمد للہ صلی اللہ علیہ وسلم آئرا کا مقصد ہے کہ ہم دنیا کے اندر اسلام کا میسج ہم آگے پہنچائیں ہم زیادہ تر ہمارا جو فوکس ہوتا ہے وہ ویسٹ میں ہوتا ہے مگر پچھلے تھوڑے سالوں میں ہم ایشیا کی طرف گئیں افریقہ کی طرف گئیں ساؤتھ ایسٹ ایشیا کی طرف گئیں فلپینس ملاوی نائجیریا اور لیٹن امریکہ کے اندر بھی الحمدللہ ہم نے سیٹ اپ کیا ہے نارتھ امریکہ کے اندر بھی اور آسٹریلیا میں بھی تو الحمدللہ اب یعنی دنیا کے سارے سکس کانٹیننٹس کے اندر ہمارے یعنی اسٹاف ہو گئے ہیں اور ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم انٹلیکچوئل طور پہ یا بیسک گراس روٹ لیول طور پہ اسلام کو ہم یونیورسٹیز میں اسٹریٹس میں پبلک لیکچرز کے تھرو ہر ایونیو کے تھرو ہم اسلام کو پروموٹ کریں اور اس مقصد سے میں ایکچولی پاکستان بھی آیا تھا کہ پاکستان میں بہت ہیومن کیپٹل ہے جو دنیا کے اندر جا کے اسلام کے میسج کو آگے کر سکتے ہیں تو اس لحاظ سے میں ٹریننگ کے طور پہ پاکستان آیا کہ جو آئرا کی جو ٹریننگ ہے جو ویسٹرن ورلڈ میں ہے وہ پاکستان میں انٹروڈیوس ہو اور پاکستانی یونیورسٹیز کے اندر ہمارے پروگرامز ہوں تو الحمدللہ پشاور فیصل آباد لاہور اسلام آباد کراچی پورے اسلام آباد میں ہم انشاءاللہ اپنے پروگرام چلائیں گے ٹھیک ہے جی اور آئرا کے بارے میں اگر مزید کوئی تفصیل سے جاننا چاہے تو اس کے لیے کوئی ویب سائٹ یا یوٹیوب چینل بھی شیئر کر دیجئے تو اٹس گونا بی ایزی فار آور ویئرز ٹو ایکسپلور مور انشاءاللہ جی بالکل تو آئرا کا جو یوٹیوب چینل ہے اس کا نام آئرا ہے ڈھونڈ سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ ہے iera.org اس کے علاوہ onereason.org بھی ہماری ایک اور ویب سائٹ ہے اور آئرا کے جو سوشل میڈیا ہے آپ جا سکتے ہیں اس کا نام ہے دا پروفیٹک مشن فیس بک پہ آئرا کا فیس بک پیج بھی ہے ہمارے انسٹاگرام پیج بھی ہے تو الحمدللہ یعنی بہت قسم کی ہماری ایکسپوجر آلریڈی ہے اور ایونیوز ہیں اگر کوئی انٹرسٹڈ ہے کہ وہ زیادہ انفارمیشن اسلام آئرا کے بارے میں ڈھونڈیں تو آن لائن الحمدللہ کافی ویڈیوز اور لیکچرز اور ٹاکس ہیں ٹھیک ہے جی iera.org اور اگر کوئی یوٹیوب پہ جا کے آئرا کی ویڈیو دیکھنا چاہتا ہے تو جسٹ ٹائپ iera iera اور واچ دا ویڈیو واٹ سوٹس یو دا موسٹ ٹھیک ہے تو اپنے کیو این سیشن کا آغاز کرتے ہیں اب صبور بھائی دا فرسٹ کویشن آئی ہیو ریسیوڈ از اٹس پوزڈ بائی مینی پیپل اور وہ سوال ہے کہ ہاؤ ٹو گیو دعوت ٹو این ایتھیسٹ از دیئر اینی ڈسکورس وی کین فائنڈ ان دا قرآن پروفیٹک ٹریڈیشن ویئر اللہ اینڈ اٹس میسنجر ڈیلٹ ود این انڈیویجول اور اسپیسیفک کمیونٹی دیٹ ڈز بلیوڈ ان گاڈ کہ ایک ملحد کو ایک ایتھیسٹ کو کس طرح دعویٰ دیا جائے اور قرآن میں یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات میں یا کسی پریویس پروفٹ کی تعلیمات میں اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ ملتا ہے جہاں ایتھیسٹ سے ڈیل ہوئی ایز این انڈیویجول یا ایز اے کمیونٹی یہ بہت امپورٹنٹ کویسچن ہے اوبویسلی جب بھی ہم کوئی کام کر رہے ہوں دین کے لیے تو ہم نے قرآن سے انسپریشن ڈھونڈنی ہوتی ہے کہ یہ قرآن میں کہاں ہمیں اس چیز کے بارے میں ایڈوائس ملتی ہے تو یہ ایک بہت زبردست کنورسیشن چل رہی ہے قرآن کے اندر موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کے ساتھ تو بیسکلی موسیٰ علیہ السلام ہیں وہ فرعون کو اللہ کی طرف بلوا رہے ہیں اور فرعون جو ہیں وہ ہر موقع پہ ڈسٹریکشن کر رہے ہیں کبھی وہ بات کرتے ہیں ماں رب العالمین کون رب العالمین یا وہ بات کرتے ہیں بنی اسرائیل
کے بارے میں، یا وہ بات کرتے ہیں کہ تم ہمارے ساتھ تھے تم نے یہ کیا، یا وہ بات کرتے ہیں کہ میرے سے پہلے جو لوگ تھے ان کو پیغام نہیں ملا. مگر اس کانورسیشن میں آپ کو نظر آئے گا کہ موسیٰ علیہ السلام ڈائریکٹلی فوکسڈ ہیں فرعون کو اس اللہ کی طرف بلانے کے لیے، اور جو بھی رپلائی فرعون موسیٰ علیہ السلام کو دیتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام اپنی بات سے ڈائیورٹ نہیں ہوتے. وہ ہر جواب میں کہتے ہیں یور لارڈ اینڈ دا لارڈ آف یور فور فادرز، دا لارڈ آف دا ایسٹ اینڈ دا ویسٹ، مائی لارڈ نوز بیسٹ. یعنی ہر جواب میں وہ اللہ کی طرف لے کے آتے ہیں، اور فرعون ہر طریقے سے ان کو ڈسٹریکٹ کرنا چاہتا ہے. تو جب ہم کسی ایتھیسٹ سے بات کر رہے ہیں تو ایتھیسٹ جو ہے وہ جس طرح ایک درخت ہے، درخت کے جو برانچز ہیں وہ برانچز کے اوپر بات کرے گا. وہ بات کرے گا یعنی اسلام میں یہ ماڈل سسٹم کہاں سے آیا، اسلام اور انٹرسٹ اکٹھے نہیں چلتے، یا اسلام اینڈ جو پولیٹکس ہیں، پولیٹیکل اسلام نہیں ہونا چاہیے، یا اسلام میں یہ چیز ہے مجھے صحیح نہیں لگتی. وہ جو ہے نا یہ سارے ڈسٹریکشنز ہیں. آپ نے ایتھیس سے بات کرنی ہے اللہ کے بارے میں کہ کیا وجہ ہے کہ آپ اللہ کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور اسی بات پہ آپ نے فوکس رہنا ہے. باقی ساری جو چیزیں ہیں وہ ڈسٹریکشنز، وہ کمپلیٹ ڈسٹریکشنز. تو جب ایتھیس کے ساتھ کنورسیشنز ہوتے، قرآن سے ہمیں یہی پتہ چلتا ہے، کیونکہ فرعون جو ہے وہ بھی ایتھیس تھا، وہ نہیں مانتا تھا اللہ کو نہ کسی اور کو، وہ مانتا تھا کہ وہ خود ہی خدا. تو جو کلوزسٹ ایتھیسٹ آپ کہہ سکتے ہیں قرآن میں وہ بیسکلی فرعون ہے. آبویسلی فرعون کو خود بھی پتا تھا کہ میں خدا تو نہیں ہوں، میں تو انسان ہوں. تو ہم نے بھی جب کنورسیشنز کرنی ہے ایتھیسٹ کے ساتھ، تو ہم نے ڈائریکٹلی فلی فوکس کرنا ہے اللہ پہ. ہم نے مورل ایشوز پہ، پولیٹیکل ایشوز پہ، سائنٹیفک ایشوز پہ، کسی اور ایشوز پہ ہم نے فوکس نہیں کرنا. تو یہ قرآن کا ایک پیراڈائم. جزاک اللہ خیر برادر. میرے خیال سے آپ نے بہت ہی اچھا خلاصہ بیان کیا ہے بائی گیونگ دی ایگزامپل آف موسیٰ علیہ السلام اینڈ فرعون، جن کا انٹریکشن ہوتا، مکالمہ ہوا تھا، کہ فرعون کس طرح موسیٰ علیہ السلام کی اٹینشن ڈائیورٹ کرتا رہا، موضوع تبدیل کرتا رہا، لیکن موسیٰ علیہ السلام جب بھی وجود خدا کی دلائل دیتے تھے. تو صبور، واٹس دا مینٹیلٹی بیہائنڈ دس دس کنورزیشن، کہ یار ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی آپ کسی کو وجود خدا کے دلائل دیتے ہیں تو وہ دا پرسن ڈائیورٹس ہمسیلف ٹو دی ادر ٹاپک، کہ یار میں خدا کو اس لیے نہیں مانتا جسٹ بیکاز آئی وڈ لائک ٹو ڈرنک الکوہول، اور آئی جسٹ ڈونٹ انڈرسٹینڈ وائی انٹرسٹ از فار بڈن، اور اسٹف لائک دیٹ. تو وائی اٹ ہیپنس، پلیز شیئر ود اور ویورس انشاء اللہ. انسان جو ہے اس کی ایک بہت پرانی سنت ہے، انسان کی وہ اس کا ایک بہت پرانا ہیبٹ ہے. وہ ہیبٹ یہ ہے کہ جو چیز آپ کرنا چاہتے ہیں آپ اس کے لیے ایک جسٹیفیکیشن ڈھونڈتے ہیں. تو اسلام اس قسم کا ریلیجن ہے کہ آج کل کے دور میں بہت سی چیزیں جو بہت اٹریکٹیو ہیں، اسلام کہتا ہے کہ یہ چیزیں الاؤڈ نہیں ہیں. جس طرح کوئی بندہ اکنامکلی اپنے آپ کو اسٹرانگ کرنا چاہے اور ایک پوزیشن میں نہ ہو جو وہ اسٹڈی کر سکے یا کوئی بزنس شروع کر سکے یا کوئی اور انویسٹمنٹ کرے، تو اسے انٹرسٹ لون مل سکتا ہے. Right. اور اسلام کہتا ہے کہ آپ انٹرسٹ لون نہیں لے سکتے. Right. ایک بندہ ہے، اس کا دل ہے کہ میں کسی گرل کو بیفرینڈ کروں، میری کوئی گرل فرینڈ ہو، ساروں کی گرل فرینڈز ہیں، میں نہیں رکھ سکتا، تو اسلام کہتا ہے کہ نہیں، ایکسٹرا میرٹل افیئر جو ہے وہ الاؤڈ نہیں ہے. پھر ایک بندہ ینگ ہوتا ہے، وہ کہتا ہے میں تھوڑا ایکسپلور کرنا چاہتا ہوں ڈرگس کو یا الکوہول کو، یہ پوری دنیا میں چیزیں چل رہی ہیں، لوگ ڈانس کلبس پہ جاتے ہیں، تو یہ کیا بس اسلام میں بس بیٹھ کے اللہ اللہ کرے، مجھے تو اپنی لائف یعنی لیو کرنی ہے. تو اسلام یہ کہتا ہے کہ ایکچولی نہیں، آپ اس طرح زندگی نہیں گزار سکتے. تو ینگ لوگ، ان کا دل ہوتا ہے کہ وہ دن رات یعنی گاڑی میں کہیں جا رہے ہیں تو سفر میں کہیں جا رہے ہیں تو میوزک سنیں، اسلام یہ کہتا ہے کہ میوزک الاؤڈ نہیں ہے. تو یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ اسلام کے صرف جو نو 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 اسپیکٹس ہیں نا، ان کو دیکھتے ہیں. اسلام کی روحانیت انہوں نے نہیں دیکھی، کیونکہ انہوں نے اسلام کی روحانیت نہیں دیکھی، اسپرچویلٹی نہیں دیکھی، تو ان کو یہ چیزیں بہت اٹریکٹ کرتی ہیں. جو بندہ اللہ کی طرف ہوتا ہے ان کو یہ چیزیں بالکل نہیں اٹریکٹ کرتی، وہ تو کہتے ہیں یہ اٹریکٹیو ہی نہیں ہے. تو ایتھیزم اس لیے ہیلتھی ہے کہ وہ آپ کو ایک گرین لائٹ دے دیتی ہے، ڈو وٹ یو وانٹ.
और फिर ये डू व्हाट यू वांट गो अहेड एंड डू व्हाट यू वांट. तो इस्लाम जो है वो उस लिहाज से इतना अट्रैक्टिव नहीं लगता, मगर इस्लाम वो आपको वो सुकून देता है जो एथियज्म कभी दे नहीं सकती. ये ट्रिक है जो लोगों को एक्चुअली पता नहीं होता. डेट्स राइट. और मैं इसमें एक बात और ऐड करना चाहूँगा कि इस चीज़ को जो बूस्ट मिला है ना, वो मिला है आफ्टर 21st सेंचुरी का जो बिगिनिंग, जो फर्स्ट 10 ईयर्स हैं, लाइक 2005 से 2010 तक, वो बूस्ट मिला है गॉड डिल्यूजन जो रिचर्ड डॉकिंस की है, उस वजह से. क्योंकि मैं बताऊँ सबूर भाई, ये जो किताब है ना गॉड डिल्यूजन, ये मैंने भी पढ़ी है. इसने बड़ा दिमाग ख़राब किया है लोगों का. इनफैक्ट आई टेल यू माई स्टोरी कि जब मैंने गॉड डिल्यूजन फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम पढ़ी, ऑर्डर की थी एक्चुअली मैंने ये किताब ऑनलाइन ऑलमोस्ट डेकेड अगो. तो जब ये किताब घर पर आई है तो माई ब्रदर वॉज एक्चुअली अनपैकिंग इट फॉर मी, और उसका कवर पे शायद बैक एंड पे ना मेंशन था कि पता नहीं कितनी सोल्ड आउट कॉपीज़ जो है वो सोल्ड आउट हुई थी पहली एडिशन में इसके, या पहली मतलब लॉन्च में जब ये किताब पब्लिश हुई थी, तो पता नहीं 6 मिलियन या 10 मिलियन समथिंग लाइक दैट. तो माय ब्रदर सॉ दैट एंड ही वाज लाइक, यार ये कौन सी किताब है इसकी एक ही मतलब पहली पब्लिशिंग में जो इतनी मिलियंस कॉपी सोल्ड आउट हो गई. तो ही वाज एक्चुअली शॉक. और फिर जब मैंने ये किताब पढ़ी यार, यकीन करो मैं बस नेक्स्ट डे दफ्तर गया हूँ, और दफ्तर जाके जो है ना मैं सर पकड़ के बैठा हुआ था. मेरे कोलिग्स थे, वो दे वर लाइक यार व्हाट हैपेंड. मैंने कहा यार मेरा जो है ना ईमान डगमगा रहा है. मैंने अपने कोलिग से ये बातें डिस्कस की. नहीं नहीं आई एम बीइंग सीरियस मैन. मैंने कहा यार मैंने कहा बिकॉज यू नो डॉकिंस इज अ वेरी गुड राइटर नो डाउट. खैर फिर जो है वो उसके बाद डेविड बिलिंसकी की जिस तरह उसकी फुर्सत से किताब पढ़ी थी, तो डेविड बिलिंसकी की डेविल्स डिल्यूजन भी पढ़ा. फिर वो उसने जो रेपेडल दिया है, ऑल्दो आई डोंट एग्री विद एवरीथिंग दैट ही सेज, बट स्टिल दैट वाज अ वेरी गुड बुक एज वेल. और देखो ये एक बात होती है कि जब भी कोई, जिस तरह मैं आपको बसाल भाई ये कहता हूँ कि एक मार्केट के अंदर एक नया प्रोडक्ट आता है, राइट, ठीक है, सारे लोग जो हैं वो कहते हैं आई यार उधर एक नया प्रोडक्ट है, उधर बड़ी ज़बरदस्त है, उधर हू हा चल रही होती है और लोग उस प्रोडक्ट को खरीद रहे होते हैं. 2-3 महीने हो जाएं तो वो प्रोडक्ट डाउन हो जाए, ठीक है. तो जो न्यू एथियज़म है ये इस तरह शुरू हुई, जिस तरह एक बहुत बड़ी मार्केटिंग के साथ पूरी दुनिया के अंदर, जैसे पूरी दुनिया चेंज होने लगी है, पूरी दुनिया के अंदर ये मूवमेंट आ रही है. तो ये जब शुरू हुई तो इस तरह शुरू हुई कि इस तरह ऊपर जा रही थी, फिर ये क्या हो गया पिछले 2-3 सालों में ये फ्लैट हो गई. अच्छा. इसकी ग्रोथ स्टैगनेट हो गई. इसके कोई कोई आपको डायरेक्टली चीज़ें नज़र आती हैं इनकी अपनी राइटिंग्स में. अच्छा. जिस तरह ये अब चीज़ शुरू हो गई कि पहले ये लोग, आप बात कर रहे थे ना मटेरियलिज्म की, हार्ड कोर मटेरियलिज्म, अब इनके अपने लोग जो हैं वो स्पिरिचुअलिटी के बारे में बात करें. सैम हैरिस ने वो किताब लिखी है वेकिंग अप. उसके अलावा मैंने खुद रिसेंटली भी सुना है कि एक एथियस्ट है वो माइंडफुलनेस और स्पिरिचुअलिटी के बारे में बात कर रहे हैं. इन लोगों ने बेसिकली रियलाइज किया है कि इनकी जो मूवमेंट है ये इतनी ग्रो हुई है फिर फ्लैट हो गई है. फ्लैट क्यों हुई है? क्योंकि इंसान की जो नीड है वो नीड है स्पिरिचुअलिटी के, हमारी फितरत इसलिए है. तो ये जो इनका जो है ना मैसेज वो अट्रैक्टिव नहीं है. अब जिस तरह आप बात कर रहे थे, आपने गॉड डिल्यूजन पढ़ी तो आपने बस सोचा है कि बस ये इनके पास है. मैं खुद जब मैंने गॉड डिल्यूजन, एक तो मैंने सारी इसकी ऑडियो सुनी, एक तो मैंने अलग इसको मैंने पढ़ा, सबसे जो पावरफुल फीलिंग है ना उस किताब को अगर आप ख़त्म करें, कोई भी जो बंदा, यानी मैं उसकी बात नहीं कर रहा जो बंदा जिसे कुछ दुनिया के बारे में पता ना हो, जो एक्चुअली थोड़ा वाइडली रेड बंदा हो, जिसने फिलोसफी पढ़ी हो, साइंस पढ़ी हो, उसने डिफरेंट थियोलॉजिकल आर्ग्यूमेंट्स पढ़े, सबसे पहली आपकी फीलिंग ये होगी कि इज दैट इट. यानी इतना शोर इस किताब से, जो इस किताब के अंदर कोई चीज़ नई नहीं है, नंबर वन कोई चीज़ न्यू नहीं, नंबर टू इस किताब के अंदर जो आर्ग्यूमेंट्स हैं और जिस तरह प्रेजेंट की गई हैं वो खुद एथियस्ट फिलोसोफर्स भी नहीं मानते. अच्छा. ये सबसे बड़ी ये चीज़ है. अब जिस तरह मुझे एक फिलोसोफर की बड़ी बात ज़बरदस्त लगी,
वो एथियस्ट फिलोसफर है माइकल रूस, उसने कहा कि दिस बुक मेक्स मी एम्बैरस्ड टू बी एन एथियस्ट। यानी एथियस्ट खुद भी ये उन्होंने रिकॉग्नाइज किया कि अगर हमारे कोई मैनिफेस्टो है या हमारे यहाँ कोई रिप्रेजेंटेटिव है तो इससे तो बेहतर है, ये तो ये क्या चीज़ है। तो बात यह है कि उस किताब का इम्पैक्ट, गॉड डिल्यूजन का इम्पैक्ट क्यों है, उसका अगर हम देखें इम्पैक्ट क्यों है, तो उसका इम्पैक्ट किताब के कंटेंट की वजह से नहीं है। उसका जो एक्चुअल कंटेंट है वो कंटेंट कोई और लिखता उसके वो इम्पैक्ट नहीं होता। अब नाम ये है रिचर्ड डॉकिंस का, ठीक है, किताब के ऊपर लिखा हुआ है रिचर्ड डॉकिंस, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। यही किताब अगर कोई इंडियन प्रोफेसर यूनिवर्सिटी ऑफ ढाका से, या ढाका नहीं या क्या वो तो दिल्ली बांग्लादेश में है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली से कोई इंडियन प्रोफेसर जिसका नाम होता राहुल डिविंडर, इंडियन एक्सेंट होता उसका, ठीक है, पढ़ा लिखा बंदा होता, इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट होता जिस तरह रिचर्ड डॉकिंस है, वो ये किताब पब्लिश करता, इस किताब को कोई मूवमेंट नहीं थी, इस किताब को गोरे भी ना सीरियसली लेते, ना मिडिल ईस्ट के अंदर, ना एशिया, ना अफ्रीका के अंदर कोई सीरियस लेता। ये किताब व्हाई डू वी टेक इट सीरियसली, बिकॉज इट्स अ वाइट गाय फ्रॉम द यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड। लिटरली जब मेरी बात होती है एथियस से, खास तौर पे जो एथियस जो नॉन वाइट है, काले हो गए, एशियंस हो गए, तो इनके अंदर जो एथियज्म है उसको अगर आप समराइज करें तो बेसिकली वो जो सेइंग है ना हमारी कि अंग्रेज आए वो चले गए मगर उन्होंने अपने बच्चे छोड़ गए, ठीक है, ये जो लोग हैं इनका दिमाग कॉलोनाइज्ड है। इनसे अगर आप बात करें ना कि रिचर्ड डॉकिंस की आपने किताब पढ़ी है और आपने कहा कि आप इसकी वजह से एथियस्ट बने, आप प्लीज मैं आपका मुरीद बनूंगा, मैं आपका स्टूडेंट बनूंगा, मैं इधर बैठूंगा, प्लीज यार आप मुझे एक्सप्लेन करें कि उसने एंट्रोपिक प्लानिटरी आर्ग्यूमेंट जो बनाई है उसका क्या मानी है, उसका क्या मीनिंग है। मैं आपको गारंटी करता हूं कि वो एक्सप्लेन नहीं कर सके, और इस हद तक के आपको उनको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, नहीं, आप जो बात कर रहे हैं वो गलत कर रहे हैं, उनका एक्चुअल मीनिंग ये था और ये रीजन है कि वो गलत है। आपको यू हैव टू बी अ बेटर एथियस्ट देन देम एंड देन रिफ्यूट। मगर ये लोग अपने आप को प्रटेंड करते हैं कि हम इंटेलेक्चुअल हैं, हम ये हैं, हम वो हैं। नहीं, आप लोग इंटेलेक्चुअल नहीं हो, आप लोगों को इंफेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स है, आप लोगों के माइंड्स कॉलोनाइज, आप लोग जो हैं वो वेस्ट का मटेरियल वेल्थ देख के आपने ये इन्फ्रेंस बनाई है कि उनकी जो मटेरियल वेल्थ है वो उनकी एथियज्म की वजह से है। आपने मटेरियल वेल्थ खुद भी गेन कर दी है, इसलिए आपने सोचा कि मैं एथियस्ट बन जाऊंगा तो ऑटोमेटिकली आसमान से मेरी तरफ कोई खजाने आ जाएंगे। ये सारा डिल्यूजनल है, ये सारा डिल्यूजनल है। और ये जो लोग अल्हम्दुलिल्लाह जब इस्लाम की तरफ वापस आते, मैं बात कर रहा हूँ जो कंफ्यूज लोग जो उस तरफ जाते हैं वापस आते हैं, वो वापस आते हैं फिर उनसे आप अगर आप डायरेक्ट बात करें वो आपको क्लियरली बता देंगे, उनको मसला कोई इंटेलेक्चुअल नहीं था, उनको इस किस्म के मसले थे, ठीक है, ये साइकोडायनामिक, ये इमोशनल चीजें होती हैं। तो अगर आप एथियस मूवमेंट को दुनिया में देखें तो वो पार्ट्स अगर आप दुनिया में देखें जहां मटेरियल वेल्थ ज्यादा है, जहां लोग रिच हैं, वहां पे एथियज्म ज्यादा है। जो पार्ट्स जहां पे मटेरियल वेल्थ कम है वहां पे लोग रिलीजियस हैं। जिस तरह वो फिलोसोफर है डेविड स्टोव, वो एथियस फिलोसोफर है, उसने कहा कि एथियज्म इज अ वाइस फॉर द रिच। ये उन्हीं के लिए है जो एवरेज बंदा है, उनके लिए नहीं है। तो बात यह है कि हमने जब इन लोगों से बात करनी है, इन एथियस से बात करनी है, खास तौर पे जो नॉन वाइट एथियस्ट हैं दुनिया में, हमने उनसे यानी छुप छुपा के बात नहीं करनी, हमने क्लियरली बात करनी है। हमने कहना है कि बेसिकली आपको जो प्रॉब्लम है, आपको प्रॉब्लम है इंफेरियोरिटी कॉम्प्लेक्स का, आपको वाइट प्रिविलेज का इम्पैक्ट ज्यादा पड़ता है, और आपको अपना दिमाग जो है वो डीकोलोनाइज करना। आप ये ना प्रटेंड करें कि आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम है, क्योंकि आपको इंटेलेक्चुअल प्रॉब्लम नहीं है। और इसका सबूत सबसे बड़ा ये है कि जब से आपसे पूछा जाता है आप कोई चीज़
آپ ایتھیزم کے لحاظ سے آرٹیکولیٹ کریں آپ غلط آرٹیکولیٹ کرتے ہیں, اور جب آپ کو کریکٹ کیا جاتا ہے پھر بھی آپ الحاد پہ ہی قائم رہتے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ انٹلیکچوئل ریزن کی وجہ سے ایتھیسٹ نہیں بنے اور انٹلیکچوئل ریزن کی وجہ سے واپس نہیں آئیں. آپ نے یہ ایموشنل ایموشنل وجہ سے ایکسیپٹ کیا ہے اور ایموشنل وجہ سے آپ کو ریجیکٹ کرنا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اس کے پیچھے انفیریٹی کمپلیکس یعنی احساس کمتری ہے, اور اس کے پیچھے ایک ایموشنل وجہ بھی ہے کہ میں نے ایک سیم دعویٰ کیا, آئی تھنک ایک اسپیکرس کارنر کی ایک ویڈیو دیکھی جس میں برادر منصور جو تھے وہ ایک ایتھیسٹ تھا, آئی تھنک ہی واز اے گرون اپ مین لائک اراؤنڈ 40s 50s کے اندر ان کی ایج ہوگی محترم کی, تو ان کو دلائل سے قائل کر رہے تھے وجود خدا کے بارے میں, ایگزسٹنس آف گاڈ کے بارے میں, تو ہی کیپٹ ریفیوٹنگ دی آرگیومنٹس. تو منصور نے ان سے پوچھا کہ یار اچھا دیکھو, اف خدا اف گاڈ کمز ٹو یو لائک دا اسکائی از اوپن اینڈ گاڈ سیز کہ آئی ایم یور گاڈ, وڈ یو ایکسیپٹ ہم ڈسپائٹ آف نوئنگ کہ یار یہ تمہارا خدا ہے؟ تو اس نے کہا ایبسولوٹلی ناٹ, یہ اس کے الفاظ تھے کہ نو آئی اسٹل ناٹ ایکسیپٹ ہم. ڈین بارکر ایک بہت فیمس امیریکن ایتھیسٹ ہے جو ان کا 30 پتہ نہیں 20-30 سال سے لگا رہا ہے ایتھیسٹ موومنٹ کے ساتھ, کیا پتہ لیس ہو مگر چلو کافی فیمس ہے, ان کا ڈبیٹس کرتا ہے, کتابیں لکھتا ہے, کانفرنسز پہ جاتا ہے. حمزہ اور اس کی ڈبیٹ چل رہی تھی آن ڈز گاڈ ایگزسٹ, تو یہ ڈبیٹ میں کہتا ہے کہ اف آئی سی گاڈ آئی ول ٹیل گاڈ ٹو گو ٹو ہیل. ریکارڈنگ ہماری چینل پہ ہے, یہ میں اس کے ورڈز کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ نہیں لے رہا. میری خود بات ہوئی ہے ایتھیسٹ سے, جب ڈبیٹ ختم ہو جائے تو آپ ان سے پوچھیں کہ وڈ یو ورشپ گاڈ اف یو سو گاڈ؟ نو. میرے اپنے یوٹیوب چینل پہ ڈارونین ڈیلوژنز آپ جائیں, ریسنٹلی کیا کہتے ہیں میری جو آخری ویڈیو تھی یا اس سے آخری, ایک ایتھیسٹ ہے اس کا نام ہے سوکریٹس سن, وہ ہمیشہ میرے یوٹیوب چینل پہ کامنٹس ڈالتا ہے, ریسپانسز بھی ڈالتا ہے. میں نے جب کلیئرلی یہ کہہ دیا کہ کوئی کوئی لوگ ہیں انہوں نے پہلے سے مائنڈ بنا دیا کہ وہ اگر انہیں آپ پروو بھی کر دیں کہ کریٹر ہے وہ کبھی بھی گاڈ کو وہ ورشپ نہیں کریں گے, ایکسیپٹ نہیں کریں گے, تو اس نے ادھر لکھا کہ یہ تو ریشنل پوزیشن ہے. یعنی وہ یہ بھی نہیں ہے کہ وہ چھپاتے ہیں, الحمدللہ یعنی ہم اس بات پہ خوش ہوتے ہیں کہ آپ لوگ اوپنلی کہیں کہ اگر وہ خدا کو دیکھیں بھی تو وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے کہ خدا از دا گاڈ از وردی آف ورشپ. تو اگر وہ خدا کو نہیں دیکھ سکتے تو ان کے لیے تو اور بھی ریزن ہے کہ ہم ایکسیپٹ نہ کریں. تو بات یہ ہوتی ہے کہ ہم نے ہمیشہ بصالت بھائی ہم نے ایکسپوز کرنا ہے کہ آپ لوگوں کا مسئلہ شعوری نہیں ہے, ایموشنل ہے. رائٹ, چلیں پھر اپنے نیکسٹ کوئسچن کی طرف چلتے ہیں. دس از اے برادر, ہی ایکچولی سینٹ ہز نیم بٹ آئی ایم ناٹ گنا نیم ہم بیکاز آئی تھنک آئی نو دس گائے, اور ہی از ایکچولی پریکٹسنگ مسلم, لیکن آئی ڈونٹ نو وائی ہی آسک دس کوئسچن بٹ آئی ایم اسٹل گنا ایڈریس ہز ہز اسٹیٹمنٹ. ہی آسک کہ یار آئی ایم پریٹی کنفیوزڈ اباؤٹ ایمان اینڈ ہاؤ ٹو بلیو ان انسین, ہاؤ کین آئی بلیو دیٹ قرآن از فرام گاڈ اینڈ محمد صلی اللہ علیہ وسلم از ہز پرافٹ. آئی ہوپ کہ دس کوئسچن از آسک آن سمبڈیز بہاف اینڈ ناٹ فرام ہم, بٹ اسٹل ہاؤ وڈ یو رسپونڈ اٹ؟ میں آپ کو ایک آنسر دینا چاہتا ہوں جو عبد الرحیم گرین نے دیا تھا جب ان کو کسی نے پوچھا تھا. ان کو کسی نے پوچھا کہ اسلام کا ایبسلوٹ پروف کیا ہے, جو چیز اتنی ایبسلوٹ ہو جو آپ کوئی اس کو ریجیکٹ نہ کر سکے اور بالکل کلیئر کٹ ہو جس سے آپ کو یعنی بلیف آئے, کیا آرگیومنٹ ہے جو آپ کو اس قسم کی سرٹنٹی دے سکتی ہے؟ تو عبد الرحیم گرین نے رپلائی دیا کہ اس جیسی چیز اسلام میں کچھ نہیں. اللہ تعالیٰ ان کو گائیڈ کرتے ہیں جو سنسیئر. ریشنل آرگیومنٹس, ایکسپیرئنس, اسپیریچوئل ایکسپیرئنس یا ایکسسٹینشیل ایکسپیرئنس یا جو بھی آپ کر رہے ہیں, آپ کو ایک سرٹن لیول آف ریزنیبلٹی ریشنلٹی پہ پہنچا دیتا ہے کہ آئی ایم ویری ویری کنوینسڈ اسلام از ٹرو. مگر وہ ایبسولوٹ کنوکشن وہ آپ کو ریشنالٹی نہیں دے سکتی. ریشنالٹی آپ کو صرف یہ دکھا سکتی ہے, جس طرح میں ایتھیس سے بات کرتا ہوں, میں ان کو یہ نہیں کہتا کہ آفٹر دس آرگیومنٹ یو ول بلیو ان گاڈ. نہیں, آفٹر دس آرگیومنٹ یو ول سی دا بلیف ان گاڈ از ریشنل اینڈ اٹ میکس مور سینس دین یور ورلڈ.
after this argument, you will see it makes more sense that the Prophet ﷺ is a prophet of God. But absolute, हमारे हमें क्या बताया जाता है कुरान में कि अल्लाह ताला अगर चाहते वो एक आर्ग्यूमेंट देते कि लोगों के नेक्स हैंग करते. जो बंदा कियामत के दिन देखेगा अल्लाह को देखेगा पूरे जो कियामत के दिन जो चीजें होनी है वो देखेगा. उस वक्त तो ईमान कुफर का कोई फायदा नहीं है. जब when the sun will rise from the west उस वक्त तो कोई फायदा ही नहीं है. उस वक्त तो क्यों फायदा नहीं है, क्योंकि ईमान कुफर का टेस्ट खत्म, बिल्कुल खत्म. रियलिटी आपके सामने है. इस दुनिया में आपके पास उस किस्म की चीजें आपको अल्लाह आपके आपके सामने वो चीजें इस तरह नहीं आएंगी जिस तरह कयामत के दिन आएंगी. मगर ये एक सटल पॉइंट है जो हमने इंटरनलाइज करना. रैशनैलिटी आपको एक जगह तक ले जाएगी, मगर जो बंदा अल्लाह ताला से दुआ करे गाइडेंस के लिए और जो बंदा सिंसेर हो, अल्लाह ताला उसको अपनी जिंदगी में इस किस्म के वो निशानियां दिखाएंगे जो उसके लिए इतना क्लियर मौजजा है जिस तरह कुरैश ने देखा कि चांद टूट गया. इतना क्लियर उनके लिए होगा, मगर अपने लिए वो एक पर्सनल मिरेकल हो. बाकी लोगों को हो सकता है वो समझ नहीं आए, क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं वी शैल शो देम आवर साइंस विद इन द होराइजंस एंड विद इन देमसेल्व्स अंटिल दे नो दैट दिस इज द ट्रूथ. सो मैं जब डिबेट्स करता हूँ एथियस्ट के साथ, मैं ये नहीं कहता कि आई विल गिव यू समथिंग विच विल एब्सोल्युटली प्रूव दैट इस्लाम इज ट्रू. नहीं, we will show that your world view is nonsense and our world view makes more sense. Mm-hmm. Our world view is more rational. Our world view is a lot more coherent. Hum ye cheezein kahenge, magar absolute proof ke liye aapko spirituality chahiye. Wo absolute proof aapko rationality mein nahi milta. Shaitan jo hai, shaitan has spoken to Allah. Shaitan knows the Prophet sallallahu alaihi wasallam is a messenger of Allah. But shaitan doesn't have iman. Shaitan is a kafir. He's a kafir, mm-hmm. although he is spoken to Allah. Because true iman is submission. True iman is submission. तो बात ये है कि मैं advice देता हूँ, मैं खुद जब भी atheist से बात करता हूँ या non-Muslim से जब मैं अपनी दावा conversation खत्म करता हूँ, वो लोग पूछते हैं इसके बारे में उसके बारे में, मैं उनको ये कहता हूँ rationality will give you intellectual satisfaction. But for you to have true, absolute conviction, you need spirituality. You do not get that through pure rationality. ठीक है? मैं convinced हो सकता हूँ कि rational तौर पे मुझे smoking नहीं करनी चाहिए. Rational तौर पे convinced हो जाता हूँ. मगर इसका ये मतलब तो मैं smoking give up कर दूँगा अगर मैं करना चाहता हूँ. तो इस्लाम इस किस्म का मज़हब है कि आपको intellectual satisfaction मिल जाएगी. मगर जिस तरह अभी रिसेंटली आपने समीम पीरजादा और मेरे ख्याल से उसको औरत का नाम है यास्मा गिल या कुछ, वो एक एक्ट्रेस तो उसने बड़ी ज़बरदस्त बात की. अल्लाह ताला उसे यानी इस जो उसने इंटरव्यू दिया उसका उसको उसके लिए वो सदका जारिया बने कि उसने कहा कि जब आपका ईमान नहीं होता या कमज़ोर होता तो आपको कोई रैशनल आंसर भी दे देना आपके डाउट्स का या क्वेश्चंस का, आपको नहीं समझ आती, क्योंकि आपका आपके दिमाग के ऊपर एक पर्दा लगा हुआ है. तो कि कोई भी मुझे कुछ समझाने की कोशिश कर रहा है तो मैं उसे 10 सवाल आ गया और अच्छा तुम मुझे इस सवाल का जवाब दो, तुम मुझे ये बताओ अगर ऐसे नहीं है तो फिर ऐसे क्यों है, ये चीज ऐसे क्यों होती है. आपको पता है जब आपका ईमान कमज़ोर हो ना तो आपकी अकल पर वैसे ही पर्दा पड़ जाता है, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में नहीं आती. आपको आपके जवाब कोई आपको दे भी रहा होता है ना बड़ा डिटेल, आपको समझ में नहीं आ रहा होता क्योंकि आपका ईमान कमज़ोर होता है. और वाकई जब आपका जिस तरह कुरान के बारे में यह है कि यू हैव टू हैव ईमान बिफोर यू रीड द कुरान. आप कुरान पढ़े ईमान के बगैर इट विल जस्ट बी लाइक आप बस पढ़ें आपको समझ कुछ नहीं आएगी. तो बात ये होती है कि वी कैन नॉट नेग्लेक्ट द स्पिरिचुअल साइड. और एथियस ने खुद भी ये रियलाइज किया है, खुद भी ये रियलाइज किया है कि हमारा वर्ल्ड व्यू, हम जब तक लोगों को स्पिरिचुअलिटी की तरफ ना बुलाएं,
हमारा वर्ल्ड व्यू भी कहीं नहीं जा रहा। सैम हैरिस भी बात कर रहा है स्पिरिचुअलिटी की, और लोग भी बात कर रहे हैं स्पिरिचुअलिटी की, और बात यह है हम स्पिरिचुअलिटी वाकई कर सकते हैं क्योंकि हम हमारी बिलीफ है अल्लाह पे, अल्लाह जो अनसीन है, जो ऑलमाइटी है, जो एक हमारे लिए एक मकासद है, एक ऑब्जेक्टिव है जिस तरफ हम जा रहे हैं। इन एथियस के लिए क्या है, ये क्यों बात कर रहे हैं स्पिरिचुअलिटी के लिए? आपको बात करनी चाहिए सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन, और उसके अलावा आपको चुप होना चाहिए, उसके अलावा आपके पास कुछ नहीं है। आप वैल्यूज के बारे में बात ना करें, आप सिविलाइजेशन के बारे में बात ना करें, मोरालिटी एथिक्स को रहने दें, आप बात करें सर्वाइवल एंड रिप्रोडक्शन, ये आपका मकसद है, उसके अलावा आप चुप हो जाएं। आप हमसे डिबेट भी अगर करना चाहते हैं तो क्या जरूरत है, आप उस टाइम में जाके सर्वाइव करें या रिप्रोड्यूस करें, ठीक है। तो बात यह है कि इस्लाम जो दीन है, अल्लाह ताला ने ये हमें वादा दिया, कुरान उन्होंने प्रॉमिस दिया, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक लियुदहिरहू अला दीनि कुल्ली व कफा बिल्लाहि शहीदा। He is God who sent his messenger with guidance in the religion of truth so that it may prevail over all religions. And enough is Allah for a witness. Islam as a religion will prevail. Kyun? Kyunki Islam religion hai fitra ka. Koi log attract honge Islam ki intellectual argument se. Koi log attract honge Islam ki moral system se. Koi log attract honge azan ki awaaz se. Koi log attract honge इस्लाम का कॉम्प्रहेंसिव इकोनॉमिक पैकेज की वजह से। अल्लाह ताला का दीन गालिब होगा क्योंकि इंसान का जो फितरा है, जो एथियस्ट भी हैं उनके अंदर भी फितरा है, तो इंसान का जो फितरा है वो अंदर से आप सोचने तेल है, वो अंदर आप सोचने पेट्रोल है, जब वही आती है, जब इस्लाम पे एक्सपोजर होता है तो उस तेल को आग लगती है, वो बंदा जाग जाता है, वो बंदा लाइफ, अल्लाह ताला कहते हैं ना, O you who believe, respond to the call of Allah and His Messenger, to that which gives you life. Right. Yani Allah Taala ko aap jab jawab dete hain, jab Allah aapko bulate hain aur hum kehte hain labaik ya Allah, to insaan uth jata hai. Jo passion, jo power, jo jazba, jo junoon, jo ishq hamara hai musalmanon ka hai Allah ke liye, atheist ka kahan hai motivation? Kya motivation? Na is duniya mein survival or reproduction ke alawa koi aur cheez hai. और जब वो मर जाएंगे वो वर्म फूड होंगे, क्या होगा? असल जिंदगी जिंदगी है अल्लाह के साथ, जिस बंदे की जिंदगी अल्लाह के साथ नहीं है वो जिंदा मुर्दा। अच्छा सबूर भाई, ये भी तो हो सकता है द पर्सन माइट बी कंफ्यूज के यार ये अनसीन और सीन का मामला क्या है, क्योंकि एक जगह कुरान कहता है फलाखिलून अफला यतफक्करून और अफला यंजुरून, लाइक अफला यंजुरून अल इब्ल कैफ खुलिकत, लाइक टेलिंग द दी अदर पार्टी के यार देखो हमने ऊँट को कैसे तख्लीक किया है, और फिर सूरज चांद, फिर एस्ट्रोनॉमी का जिक्र होता है, स्पेस का जिक्र होता है, तो और स्पेस से लेकिन ना सिर्फ स्पेस का बल्कि मच्छर और मक्खियों की भी मिसाल दी जाती है कि अल्लाह आर नहीं करता, तो फिर उसके बाद फिर अनसीन की बात आ जाती है, तो इसको हाउ वुड यू कोरिलेट, कि शायद हो सकता है यहाँ पर बंदा कन्फ्यूज होता हो कि एक तरफ अल्लाह कहता है कि यार देखो हमने किस तरह जो है वो कायनात को तख्लीक किया है, फिर वो आता है कहता है कि यार देखो ईमान वाला तो वही है जो अनसीन पे यकीन रखता है, तो हाउ वुड यू कोरिलेट? देखें एक और तरीके से भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि अल्लाह ताला हमें बुलाते हैं टू सी द सीन वर्ल्ड टू बिलीव इन द अनसीन वर्ल्ड, दिस वर्ल्ड वी सी द क्रिएशन ऑफ अल्लाह एंड दिस इंक्रीजेस अस इन बिलीफ इन द अनसीन। ये बात नहीं है कि अल्लाह ताला हमें एक्सपेक्ट करते हैं कि हम बस ब्लाइंडली बिलीव करें, फितरा तो है, मगर बात यह है कि इस दुनिया के अंदर भी अल्लाह ताला ने साइंस बनाए कि बंदा रिफ्लेक्ट करे। ये कुरान के अंदर मेजर थीम है कि आप कायनात पे रिफ्लेक्ट करें, कायनात पे आप फिक्र करें, कायनात पे का पर्पस, कायनात का जो एक्सप्लोरेशन है, ये मुसलमानों के लिए इबादत है। हम जब इबादत का सोचते हैं हमारा बड़ा नैरो पर्सपेक्टिव होता है, हमारा क्या होता है, नमाज, रोज़ा, झूठ ना बोलो, ये इबादत होगी। कुरान के अंदर है कि नेचर के ऊपर रिफ्लेक्ट करना भी इबादत है। और मैं आज फेसबुक पे एक तस्वीर थी एक ग्रास हॉपर की, वो ग्रास हॉपर मैंने पहले नहीं देखा, वो उसे नाम में भूल गया, उसके फेसबुक पे लगा हुआ था, कोई नाम था ट्रॉपिकल या कुछ ग्रास हॉपर, उसके ऊपर
मेरे ख्याल से आठ नौ रंग थे, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स, बड़ा प्यारा ब्यूटिफुल ग्रास होपर था वो, बड़ा सा। इस जैसी चीजों को देख के ना आपका ईमान इंक्रीज होता है, ये अल्लाह ताला की कायनात है, हमें क्या पता कि अल्लाह ने क्या क्रिएट किया। यानी समंदर जो है, हम बात करते हैं स्पेस एक्सप्लोरेशन की, समंदर जो हैं उनमें से ज्यादातर जो क्रीचर्स हैं उनको हमने डिस्कवर ही नहीं किया, और जो इस अर्थ की जो हिस्ट्री है उसमें वास्ट मेजॉरिटी ऑफ स्पीशीज हमने कभी देखे ही नहीं, हमें पता ही नहीं है कि उधर है क्या। ये इतनी जबरदस्त चीज है कि जब हम जाके दुनिया में जाके चीजें देखते हैं, हम एक्सप्लोर करते हैं, हम उन पे जाके एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, हमें पता चलता है कि दिस इज द पावर ऑफ अल्लाह, सुभान अल्लाह, दिस इज द ब्यूटी ऑफ अल्लाह, दिस इज द सटलिटी ऑफ अल्लाह। जिस तरह क्वांटम मैकेनिक्स, एक मेरा दोस्त है वो क्या कहते हैं, बहुत अल्हम्दुलिल्लाह, वो पहले वो एग्नोस्टिक होता था, वो यानी फिर अल्हम्दुलिल्लाह किसी ने उसे दावत दी तो वो इस्लाम की तरफ आया। तो वो बता रहा था कि वो रिफ्लेक्ट कर रहा था ये जो पार्टिकल फिजिक्स और क्वांटम मैकेनिक्स और डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के अंदर वो उसका इंटरेस्ट था। फिर जब ये बात आती है ना कि पार्टिकल ऑब्जर्वर बायस होता है कि आप देखते हैं नहीं देखते तो इम्पैक्ट होता है, तो वो बात कर रहा था, ये देख के मुझे याद आता है अल्लाह का नाम अल लतीफ द सटल। तो जो बंदा है ना जो अल्लाह को याद करे और क्रिएशन को देखे उसे मजा आता है, मगर ये लोग जब नेचर की तरफ देखते हैं इनके लिए क्या है, इनके लिए तो एक ये वो है कॉस्मिक एक्सीडेंट है। प्रटेंड ये लोग करते हैं कि ओह वी नीड टू एक्सप्लोर नेचर, वी नीड टू डू दिस इज ब्यूटीफुल, मगर मैं क्या कहता हूँ, सर्वाइवल रिप्रोडक्शन ब्यूटी का क्या है, ब्यूटी तो कोई चीज़ नहीं है। ब्यूटी तो खुद डार्विन ने लिखा था, अगर कोई चीज़ वाकई ब्यूटी के लिए हो मेरी थेरी के लिए फेटल होगा। तो इन लोगों के साथ मसला ये होता है कि इन लोगों का वर्ल्ड व्यू और इन लोगों के एक्शंस आउट ऑफ लाइन होते हैं। ये बात करते हैं डिफरेंट चीज़ों की मगर इनकी वर्ल्ड व्यू इनको सिर्फ सर्वाइवल रिप्रोडक्शन के अलावा और कोई मकसद नहीं होता। रिचर्ड डॉकिंस खुद जो बात करता है फिलोसफी के बारे में, आर्ट के बारे में, पोएट्री के बारे में, साइंस के बारे में, मॉरल्स के बारे में, सिविलाइजेशन के बारे में, यही बंदा अपनी किताब में लिखता है, द सर्फेस जीन में लिखता है, द अल्टीमेट रैशनल फॉर आवर एग्जिस्टेंस इज द प्रिजर्वेशन ऑफ आवर सर्फेस जीन्स। इतना जाहिल ये बंदा है, और जाहिल इनके लिए लफ्ज करने इस्तेमाल करने में हमें झिझक नहीं होनी चाहिए, जाहिल बंदा है जो एक तरफ कहता है कि The ultimate rationale of our existence is the preservation of our genes. और दूसरी तौर पे वो बात करता है इतने बड़े ideals की, ये तो चीजें contradict करती हैं। आपको बच्चा भी बता सकता है ये चीजें contradict करती हैं। मतलब इतनी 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 intellectual बातें करने के बाद बंदा इस conclusion पे पहुंचा है कि हम सिर्फ इसलिए हैं इस दुनिया में just for the sake of survival and the fittest. बल्कि मैंने आपकी एक रिसेंट वीडियो पे यूट्यूब पे वीडियो थी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट के हवाले से ही थी आई गेस, सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन, तो उस पर कमेंट भी किया था कि यार द गाय यू कंपेयर द गाय विद प्रोफेट मोहम्मद सल्लम द जॉन आई डोंट नो व्हाट ऑफ आई कांट रिकॉल हिज नेम जॉन लेनन यस यस। तो आपने जो कंपैरिजन दिया था उसी पे मैंने कमेंट किया था कि यार देखो व्हेन मुस्लिम्स वर टोल्ड के यार हमारे रोल मॉडल प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, रसूल अल्लाह हैं, तो हमें ये बताया जाता है कि यार वो हमारे रोल मॉडल इसलिए क्योंकि व्हाट एवर ही प्रीच्ड ही प्रैक्टिस्ड। वो कहते हैं ना कि यार इफ़ यू कैंट प्रीच इट इफ यू कैंट प्रीच इट देन शो इट, ही डिड बोथ, जो उन्होंने कहा उससे पहले उसको करके दिखाया। एनी सेड एन एग्जाम्पल, यहाँ रिचर्ड डॉकिंस जब कहता है कि यार हमारी ज़िंदगी का मकसद ही सर्वाइवल और रिप्रोडक्शन है या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है, एंड इफ ही कंसिडर हिमसेल्फ द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सन अमंग द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सन ऑन दिस अर्थ राइट नाउ राइट दिस वेरी सेकेंड, तो यार ये मतलब मैं हैरान हूँ कि बाय दिस कंक्लूजन रिचर्ड डॉकिंस शुड हैव मल्टीपल वाइव्स, लाइक उसको तो पॉलीजीनी का मास्टर होना चाहिए, एंड ही मस्ट हैव काउंटलेस किड्स बिकॉज ही हैज़ टू यू नो प्रोड्यूस समथिंग बेटर देन व्हाट अदर्स आर डूइंग। यहाँ ये हो रहा है कि यार एक इंटेलेक्चुअल बंदा है वो एक बच्चा दो बच्चा या बच्चे ही नहीं पैदा करता, और जो देहाती है उसके बच्चे होते जा रहे हैं।
तो यार ये आपके वर्ल्ड व्यू के तो टोटली खिलाफ जा रहा है. वॉट एवर यू आर प्रीचिंग पीपल कि यार आपका अल्टीमेट गोल ही अगर सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट है तो यू आर बरिंग योर ओन गोल. हाउ वुड यू एड्रेस दैट? यू नो बिल्कुल मैं बात सही है, बिल्कुल बात सही है। और देखो, बात ये होती है कि हम जो मुसलमान हैं, हमें जब भी कोई चीज नजर आती है हमारे सामने, एथियज्म हो, लिबरलिज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, हिंदुइज्म हो, शाओइज्म हो, टाओइज्म हो, जो भी चीज हो, हमें उन लोगों से जब डायलॉग करना होता है, हमें डायलॉग रैंडम टॉपिक्स पे नहीं करना चाहिए। यानी एथियज्म आपको ये फ्रीडम ऑफ स्पीच देती है, इस्लाम ये देती है, या एथियज्म के अंदर ये मोरालिटी है, इस्लाम के अंदर ये। हमें बात करनी चाहिए उसूल की, फाउंडेशनली, उनकी क्या फाउंडेशन है, हमारी क्या फाउंडेशन है, क्या वजह है कि वो बिलीव करते हैं कि वो सच है, क्या वजह है कि हम बिलीव करते हैं कि हम सच हैं। अभी रिसेंटली एक मैंने ट्रेलर देखा, लार्स गूल एक एथियस्ट प्रोफेसर हैं, और हाँ, मोहम्मद हिजाब की डिबेट होगी लिबरलिज्म पे और इस्लाम पे। अच्छा तो उस ट्रेलर में बड़ी जबरदस्त बात हुई कि पहले उन्होंने उस प्रोफेसर को दिखाया कि वो इस्लाम के खिलाफ बात कर रहा है, कि इस्लाम के अंदर ये कानून है ये गलत है, इस्लाम के अंदर ये है ये गलत है, इस्लाम में ये है ये गलत है। तो मोहम्मद हिजाब का उन्होंने फिर सेक्शन दिखाया, वो हम मोहम्मद हिजाब कहते हैं, और ये ऑब्वियसली डिबेट से पहले उन्होंने वीडियो क्लिप्स ली हुई है। अच्छा वो कहते हैं, प्रूव टू अस लिबरलिज्म इज ट्रू, शुड बी जस्ट एक्सेप्ट इज ट्रू बिकॉज यू वेंट अराउंड कॉलोनाइजिंग द वर्ल्ड एंड इट केम फ्रॉम वाइट पीपल। क्या बुनियाद पे बात करें ना, ये क्या आप बात करें कि लिबरलिज्म इज डिफरेंट टू इस्लाम, देयरफॉर वी शुड फॉलो लिबरलिज्म। नो, शो अस व्हाई लिबरलिज्म इज ट्रू, शो अस व्हाई वी शुड फॉलो योर वर्ल्ड व्यू। देखिए, बात यह है कि एक एसिमेट्री चल रही है, ये सिमेट्रिकल कॉन्वर्सेशन नहीं है। व्हेन अ मुस्लिम, जब एक मुसलमान एक एथियस से बात कर रहा है, लिबरल से बात कर रहा है, हम एटलीस्ट अटेम्प्ट कर रहे हैं कि हम दिखाएं कि हमारा वर्ल्ड व्यू क्यों करेक्ट है, हम हमारी आर्ग्यूमेंट वो एक्सेप्ट करें वैलिड है या नहीं, उसको रहने दें। हम एटलीस्ट अटेम्प्ट करते हैं कि हम दिखाएं हमारा वर्ल्ड व्यू करेक्ट है। ये जो लिबरल्स हैं, ये ऑटोमेटिकली अस्यूम करते हैं कि वर्ल्ड व्यू करेक्ट है, ये तो इंटेलेक्चुअली लेजी हैं, इंटेलेक्चुअल कावर्ड्स हैं। एटलीस्ट ट्राई टू शो व्हाई योर वर्ल्ड व्यू इज करेक्ट। ये क्या बात हुई कि आप बस ट्राई ही नहीं करते, आपने बस पहले ही से ही कह दिया कि हमारा वर्ल्ड व्यू करेक्ट है। अब जिस तरह ये लोग बात करते हैं, मैं आपकी इनकी लैंग्वेज, लैंग्वेज इज अ व्हीकल टू मीनिंग, आप इनकी लैंग्वेज देखिए, इस्लाम अंडरमाइंस ह्यूमन वैल्यूज, ह्यूमन राइट्स, ये इनका एक मोटो है। मगर एक्चुअली इनका रियल अगर आप मीनिंग देखें, उसका मीनिंग ये है कि इस्लामिक ह्यूमन वैल्यू, इस्लामिक कंसेप्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स इज डिफरेंट टू लिबरल कंसेप्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स। वो ऑटोमेटिकली ये भी नहीं कहते हैं लिबरल ह्यूमन राइट्स, वो सिर्फ कहते हैं ह्यूमन राइट्स। यानी ह्यूमन राइट्स लिबरलिज्म के अलावा किसी और सिस्टम के अंदर है ही नहीं। जब ये बात करते हैं इस्लाम वर्सेस साइंस, नो, इट्स नॉट इस्लाम वर्सेस साइंस, इट्स इस्लाम वर्सेस योर कंसेप्शन ऑफ साइंस और योर मिसअंडरस्टैंडिंग ऑफ साइंसेस। तो हमने ये करना होता है कि हमने जो जिस तरह हमारे एक बहुत बड़े स्कॉलर इस्लाम में रहे हैं, इब्न तैमिया, वो जब कॉन्वर्सेशंस करते थे, डायलॉग्स करते थे काफरों के साथ, वो इन साइड टॉपिक्स पे नहीं करते थे, वो सीधा जाते थे जड़ पे कि उनकी बुनियाद क्या है, ये कहाँ से बात उठी है। आप उसकी रूट काट दें, उनकी सारी फिलॉसफी टूट जाती है। हमने भी ये करना है। हम अक्सर मैंने देखा है एथियस मुस्लिम डिबेट्स के अंदर लोग रूट्स पे नहीं जा रहे। मैं तो कहता हूं कि आप इस हद तक भी पहुंच जाएं कि आप किसी एथियस से डिबेट कर रहे हो और वो कह रहा हो एथियज्म सही है इस्लाम गलत है, आप कहें कि यार फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट ठीक है इस्लाम गलत है एथियज्म ठीक है, टेल मी व्हाट आई शुड डू विद माय लाइफ नाउ, क्या करूं, यू शुड बी ए गुड पर्सन, व्हाट्स गुड, यू शुड हेल्प पीपल, क्यों, बिकॉज इट्स अ गुड थिंग टू डू। और ये तो सर्कुलर हो गया। ओके, डार्विनिज्म सही है तो गुड कहां से आया। यानी कभी कभार हमें ये करना चाहिए, जिस तरह मार्शल आर्ट्स डिफरेंट किस्म के, ना कराटी है जो अटैक करते हैं, अकीडो एक किस्म का मार्शल आर्ट है जिसके अंदर आप अटैक नहीं करते, आप किसी और की एनर्जी को एग्जैक्टली इस्तेमाल करते हैं, उसने आपको अटैक किया आप उसको उसी एनर्जी से ले गए।
कभी कभार इन एथियस से यही करना होता है, वो कहते हैं यू शुड बी एन एथियस्ट, ओके सर माय वाइट मास्टर, यस सर ओके फाइन आई विल बी एन एथियस्ट फॉर यू, व्हाट डू यू वांट मी टू डू सर, व्हाट शुड आई डू, गो एंड टेल मी, ओह यू शुड डू दिस बट व्हाई शुड आई डू दैट, कोई के पास जवाब नहीं है, इनकी फिलोसफी तो टूट जाती है. हमने ये करना है, हमने अपने आप के अंदर ये इंटेलेक्चुअल स्ट्रगल को एक्सेप्ट करना है कि इस इंटेलेक्चुअल स्ट्रगल जो एथियज्म के खिलाफ हम अभी शुरू किया है, इस इंटेलेक्चुअल स्ट्रगल में हमें एथियज्म को जड़ से निकालना है और जड़ से इस तरह निकालना है कि वो एथियस्ट कभी भी आपसे फिर वो डिबेट नहीं करना चाहता क्योंकि उसकी इतनी बेइज्जती हो गई है. मैं आपको सच बात बताता हूँ, हमजा सोर्सेस जो हैं यूके में जो आयरा के सीईओ हैं, मैं उनके लिए एक किस्म का पीए हूँ, ठीक है. मैंने खुद ये चीज़ एक्सेप्ट की है कि मेरा दिल होता है कि मैं उनकी डिबेट सेटअप करूँ. मैं कांटेक्ट करता हूँ उनके लिए एथियस को और वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने क्या पता 50-60 डिबेट्स की एथियस के साथ. अल्हम्दुलिल्लाह सारी डिबेट्स आप ऑनलाइन देखें, हमजा ने यानी बहुत ज़बरदस्त डिबेटर है. एक बंदा जो है जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि उसके साथ हो सकता है डिबेट हो जाए, बड़ा एथियस्ट है अमेरिका से. अच्छा. हो सकता है फ्यूचर में उसके साथ डिबेट हो जाए, मैं उसका अभी इसलिए नाम नहीं लेना चाहता. उसको मैंने कांटेक्ट किया ऑन बिहाफ ऑफ हमजा. ये बंदा आयरा के खिलाफ बात करता है, ये बंदा बात करता है इस्लाम के खिलाफ, रेगुलरली एथियस्ट कॉन्फ्रेंसेज में आता है और ये वेल नोन एथियस्ट है. इसको हमने कॉन्टैक्ट किया कि हम उसको उसके साथ एक डिबेट सेटअप करें. हमजा उसका ईमेल मुझे अभी तक याद है, उसने लिखा नो, उसने ये भी नहीं लिखा थैंक यू फॉर द रिक्वेस्ट दिस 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 दिस, उसने मौकरी में जिस तरह बच्चे नहीं लिखते एन ओ ओ ओ ओ जो बहुत ज्यादा ओज होते हैं, वो उसने आंसर. सर वो रॉन रेगन तो नहीं है? नहीं मैं नाम नाम नहीं देता, वो तो इतना बड़ा एथियस्ट नहीं है, ये बड़ा एथियस्ट. तो बात ये होती है, ये लोग बुजदिल हैं, ये लोग बुजदिल हैं, ये लोग सिर्फ उन लोगों से लड़ाई करना चाहते हैं जिनको ये हरा सकते हैं. जिस तरह ये परवेज हूद बॉय होगा, परवेज हूद बॉय है, इसको अगर कोई इंटेलेक्चुअल थ्रेट लगे कि इस बंदे से मेरी डिबेट होगी, वो नहीं करेगा. जब उसे कोई बेचारा कोई मौलवी मिल जाए जिसने सिर्फ मदरसे में पढ़ा है, जो खुद उसके अंदर इतनी फिलोसफी और साइंस की नॉलेज नहीं है, मगर बस वो इस्लाम के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है, तो बड़ा खुश हो जाएगा परवेज बुद्ध पर, इसके साथ बैठेगा, उसकी बेइज्जती करेगा. तो बात ये होती है कि ये जो लोग हैं इंटेलेक्चुअल कावर्ड्स हैं. रिचर्ड डॉकिंस की अगर आप देखें ऑनलाइन वीडियोस, रिचर्ड डॉकिंस जाके बात करता है स्कूल किड्स के साथ, स्कूल चिल्ड्रन के साथ जाके बात करता है, रैंडम इमाम्स के साथ, रैंडम क्रिश्चियंस के साथ. जब एक क्रिश्चियन फिलोसोफर, उसका नाम है विलियम लेक क्रेग, द मोस्ट वेल नोन क्रिश्चियन फिलोसोफर इन अमेरिका, एल्विन प्लांटिका के बाद ये होगा, ठीक है, विलियम लेक क्रेग. इसकी ऑब्वियसली मैं हर बात से एग्री नहीं करता, मैं सिर्फ मिसाल के तौर पे आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ. इसने डायरेक्टली चैलेंज किया रिचर्ड डॉकिंस को जब रिचर्ड डॉकिंस ऑक्सफर्ड में था, ओपनली चैलेंज किया, रिचर्ड डॉकिंस ने इनकार कर दिया. अच्छा. और रिचर्ड डॉकिंस ने इतना स्टूपिड किस्म का रिप्लाई दिया, उसने कहा कि ये इसकी रेज्यूमे पे अच्छा लगेगा, मेरी रेज्यूमे पे अच्छा नहीं लगेगा, यानी वो बहुत ही फेमस है और ये बंदा इतना फेमस नहीं है. ये पहली बात तो बिल्कुल बकवास है. विलियम लेक क्रेग ऑलरेडी फेमस है, रिचर्ड डॉकिंस ऑलरेडी फेमस है. दूसरी ये बात है, अगर वाकई तुम नोबडी से जाके तुम डिबेट नहीं करना चाहते, तो यूट्यूब पे इतनी ज़्यादा इसकी डिबेट्स क्रिएशनिस्ट के साथ, जो ये जाके किसी इमाम या पास्टर या किसी बंदे से जाके बात करता है, वीडियो लेता है, ऑनलाइन रखता है, ठीक है. तो उन लोगों से जो नो बडीज हैं, उनसे ये नहीं डरता, उनसे ये उस पर दिलेर बन जाता है. मगर जो बंदा जो एक्चुअली आपको इंटेलेक्चुअली चैलेंज कर सके, विलियम लेक क्रेग ऑक्सफर्ड गए, ऑक्सफर्ड एक यूनिवर्सिटी के अंदर, ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी के कैंपस के अंदर उन्होंने एक चेयर खाली रखी रिचर्ड डॉकिंस के लिए, ओपन इवेंट थी, रिचर्ड डॉकिंस उसी जगह में था, मगर वो नहीं आया. बुजदिल इंसान. तो बात यह, हमने ये चीजें एक्सपोज कर, क्योंकि आखिर में बात क्या है कि ये लोग सिर्फ उन लोगों को अटैक करना चाहते हैं जिन लोगों को ये एक्चुअली हरा सके. जब इन्हें लगता है कि कोई इनका मुकाबला करे, नहीं करते. राइट, दैट्स गुड यार. आई थिंक वी हैव कवर्ड इनफ फॉर टुडे.
मेरे ख्याल से बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस जो अभी क्यू में हैं मेरे पास वो भी आंसर्ड हो गए हैं, बट आई स्टिल गॉट अ प्रीटी मोर क्वेश्चंस। और हमने अभी डार्विनिज्म वगैरह को तो टच नहीं किया, तो आई हैव अ क्वेश्चन, बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन है और बेसिक सा आंसर भी दरकार है इसके लिए। द क्वेश्चन इज़ फ्रॉम मरियम राशिद, फर्स्ट ईयर स्टूडेंट ऑफ मेडिकल फ्रॉम कराची। शी आस्क व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन इवोल्यूशन एंड डार्विनिज्म, प्लीज़ एक्सप्लेन इन लेमन टर्म। इवोल्यूशन यानी इर्तका, और डार्विनिज्म में, डार्विनियन जो इर्तका की थ्योरी है उसमें क्या फ़र्क है, अगर सिंपल और मखसूस अल्फाज में बहुत समझा जी सके। सिंपल। तो इसकी सिंपल एक्सप्लेनेशन ये है कि फर्स्टली एकेडमिकली भी इवोल्यूशन के बहुत मीनिंग्स हैं, डार्विनिज्म के भी मीनिंग्स थोड़े कॉन्फ्लिक्टिंग हैं। बात यह है कि इवोल्यूशन एज अ बेसिक कॉन्सेप्ट मीन्स बायोलॉजिकल चेंज ओवर टाइम, बायोलॉजिकल चेंज ओवर टाइम। तो मसलन मछलियां हैं, मछलियां ओवर टाइम उनके हो सकता है कोई ट्रेट्स वो इस्तेमाल नहीं करें और वो ट्रेट्स एनर्जी खा रहे हैं। जिस तरह कोई कोई मछलियां हैं जो उनकी आंखें काफ़ी वो इस्तेमाल कर रहे हैं, फिर वो एक एनवायरनमेंट में जाते हैं जहां पे आंखें इस्तेमाल करना की ज़रूरत नहीं होती और आंखों का एक किस्म का आप कह लें एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर होता है। तो वो चीज़ जो है वो ज़्यादा पॉपुलेशन में फैलना शुरू हो जाती है, जो जो मछलियाँ होती हैं जिनकी आंखें यानी पहले हैं मगर वो फिर बंद हो जाती हैं, ठीक है, वो अच्छा ब्लाइंड हो जाती हैं, वो ज़्यादा एफिशिएंट हो जाती हैं उस पॉपुलेशन में। तो उस तौर पे वो जो ट्रेट है वो फैल जाता है, यानी बायोलॉजिकल ट्रेट्स आप कभी कभार ट्रेट्स गेन करते हैं, कभी कभार ट्रेट्स आप छोड़ते हैं। ट्रेट्स जब गेन करते हैं तो ऑब्वियसली एडिशनल चीज़ होती है, ट्रेट्स आप गिव अप करते हैं तो वो उसको वेस्टिजियल ऑर्गन्स कहते हैं। तो बायोलॉजिकल इवोल्यूशन तो होती है, ठीक है, बायोलॉजिकल हो सकता है, यानी इंसान के अंदर भी कोई कोई चीज़ें हो सकती हैं जो हमारी एंसेस्ट्रल पॉपुलेशन के अंदर हम कोई चीज़ें इस्तेमाल करते थे जो ओवर टाइम रिडंडेंट हो गई, न्यूट्रिशनल के लिहाज से कोई कोई चीज़ें, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं। तो बायोलॉजिकल इवोल्यूशन इज अ बेसिक कॉन्सेप्ट, आप कह सकते हैं फॉर द लास्ट 3000 ईयर्स हमने पता है कि बायोलॉजिकली चीज़ें चेंज होती हैं। डार्विनिज्म डिफरेंट क्लेम है, डार्विनिज्म का क्लेम है कि पूरी क्रिएशन बायोलॉजिकल लाइफ जो है वो सारी जाती है एक ओरिजिन पॉइंट। दूसरा ये क्लेम है कि ये जो मूवमेंट है ट्री ऑफ लाइफ की, ये होती है थ्रू नेचुरल सिलेक्शन वर्किंग ऑन रैंडम म्यूटेशंस, ये मैकेनिज्म है। वो मैकेनिज्म जो है वो ब्लाइंड है, मैकेनिकल है, नेचुरलिस्टिक है, गॉडलेस है। तो हमने ये डिस्टिंक्शन क्लियर बनानी होती है क्योंकि इवोल्यूशन एज अ बेसिक कॉन्सेप्ट इज ट्रू, वो हमें पता है होती है, बायोलॉजिकल चेंज ओवर टाइम हैपेंस। डार्विनिज्म इज डिफरेंट। तो जब इन दोनों चीजों को कन्फ्लेट करते हैं, आप किसी को पूछें क्या प्रूफ है कि डार्विन की ट्री ऑफ लाइफ या नेचुरल सिलेक्शन एज अ मैकेनिज्म इज ट्रू, लोग कहते हैं यार ये देखो ये बायोलॉजिकल ये जो स्पीशीज हैं, जिस तरह बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया को आप मेडिसिन लगाएं तो उनमें से कोई कोई बैक्टीरिया मेडिसिन को रेजिस्ट करते हैं तो ये इवोल्यूशन आपके सामने हो रही है। या बर्ड्स के साथ जो एक आइलैंड पे जिस तरह डार्विन ने नोट किया था कि सिक्लिकल वेरिएशन होती है, ये इवोल्यूशन है तो ये इवोल्यूशन सच है। नहीं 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 डार्विनियन इवोल्यूशन की इंडिपेंडेंट एविडेंस चाहिए, ये जो इवोल्यूशन है ये बेसिक इवोल्यूशन है, ये इसकी एविडेंस आप इसके लिए नहीं इस्तेमाल कर सकते क्योंकि यही जो है ये किसी और इवोल्यूशनरी मॉडल के अंदर भी फिट हो सकती है, ये इंटेलिजेंट डिजाइन के अंदर भी फिट हो सकती है, ये क्रिएशन साइंस के अंदर भी फिट हो सकती है। हालांकि मैं क्रिएशन साइंस और इंटेलिजेंट डिजाइन को मैं साइंस के अंदर नहीं डालता, उसकी मेरी एक और रीजन, मगर ये बात नहीं होती कि आप जाके कह दें कि इवोल्यूशन ट्रू है देखो डार्विनिज्म ट्रू, ये टू डिफरेंट चीज़ है। अच्छा, तो अगर कुछ लोग ये कहें कि यार इवोल्यूशन जो है, इर्तका जो है, बेसिकली वो डील करता है माइक्रो इवोल्यूशन से, जो छोटी मोटी तब्दीलियाँ आती हैं, अडाप्टेशन वगैरह जिसे कहते हैं, और जो चेंज ऑफ द स्पीशीज़ होता है, जैसे डार्विनिज्म में बताया गया है कि वी केम ह्यूमन चिम्पैंसिस्ट्री समथिंग लाइक दैट, दैट फॉल्स इन माइक्रो इवोल्यूशन, इज इट करेक्ट? ये नहीं, नहीं ये इस तरह मैं नहीं क्लासिफाई कर अच्छा सकता। इसकी वजह ये है कि नॉन डार्विनियन मैक्रो इवोल्यूशन भी हो सकती है, अच्छा वाह, आपको इसकी यानी कोई नॉन एग्जाम्पल है? डार्विनियन मॉडल्स के अंदर भी मैक्रो, ये बड़ी ये ट्रिक प्ले करते हैं, ये कहते हैं इफ मैक्रो इवोल्यूशन इज ट्रू डार्विनिज्म इज ट्रू, दैट्स अच्छा नॉट ट्रू।
That's not true. Macroevolution can be true, but that doesn't mean Darwinism is true. It could be true under other models. ये बहुत जबरदस्त गेम खेलते हैं लोगों को कंफ्यूज करने के लिए. इन्होंने मैक्रो इवोल्यूशन डार्विनिज्म के साथ कंफ्लेट किया है, इवोल्यूशन माइक्रो इवोल्यूशन के साथ कंफ्लेट किया. अच्छा. और डार्विनिज्म और इवोल्यूशन को भी कंफ्लेट किया. मगर ये सारी चीज़ों को हमें सेपरेट करना चाहिए. अभी तो ये बिरयानी बनी हुई है, सारी चीज़ें अंदर डली हुई है. हमने अलग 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 करना है ताकि लोगों को समझ आए कि क्या सच है और क्या थियोरेटिकल. Atheistic biryani, I guess. It tastes so good, but you end up having piles problem. तो चलते हैं हमारे अगले, और आई थिंक दैट्स गोना बी अ फाइनल क्वेश्चन ऑफ टुडे एज वी आर रीचिंग अवर टाइम. तो अब्दुल्ला कुरैशी ही आस्क्स, वो पूछते हैं, इज देयर एनी मॉडल ऑफ इवोल्यूशन अपार्ट फ्रॉम डार्विनिज्म दैट इज मोस्ट कंपेरेबल टू द इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ द क्रिएशनिज्म. What he meant, I think, creation of Adam and Eve से कुछ अगर linked हो जाए, जैसे for instance Lamarckism है और epigenetic evolution evolution by random mutation, something like this, which you often talk about in your conversations. तो how would you ये जो है ना, ये बड़ा confusing topic है. अच्छा. इसके बारे में मैंने और research करनी है बोलने से पहले. But मेरी एक्चुअली एक डिस्कशन चल रही है एक बहुत ज़बरदस्त इवोल्यूशनरी साइंटिस्ट हैं जो मुसलमान हैं. अच्छा. उनके साथ मेरी इस तौर पे एक्चुअली डिस्कशन चल रही है, क्योंकि ये चीज़ें अभी बेक हो रही हैं, तो मैं आधी कच्ची चीज़ में आगे नहीं करना चाहता. मेरे बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चन है, तो हो सकता है विद इन मे बी अ ईयर और टू में इसका प्रॉपर कोई जवाब दे सकूं. Right, so Abdullah Qureshi bhai, I think you will need to wait at least a year or two. एक या दो साल इंतज़ार करना पड़ेगा, और मे बी हो सकता है ऐसे कम. जब इसका आंसर आ जाएगा तो इंशाल्लाह, वेन एवर द कंक्लूजन इज़ डन, तो इंशाल्लाह आपको भी इसका आंसर मिल जाएगा. तो जज़ाकअल्लाह खैर सबूर भाई फॉर गिविंग अस योर टाइम. बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का. और जो नाज़रीन सबूर अहमद की वीडियोस देखना चाहते हैं, तो दे कैन गो टू द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. उनके लिंक का एड्रेस है, उनके यूट्यूब चैनल का एड्रेस है. इसी तरह की सिमिलर वीडियोस, जो जो टॉपिक्स आज हमने डिस्कस किए उसके आंसर्स इंशाल्लाह आपको उसमें मिल जाएंगे. यू हैव टू सब्सक्राइब. यस, यू हैव टू सब्सक्राइब टू. और अगर सबूर भाई कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहता है विया ईमेल, तो वो ईमेल एड्रेस भी बता दीजिए. s.ahmed@iera.org. मेरे यूट्यूब पर भी आप जाएं तो वहाँ पे ईमेल है. ठीक है जी. ओके, ऑलराइट एवरीवन, थैंक यू फॉर योर टाइम, और जज़ाकअल्लाह खैर एवरीवन, और फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नए एपिसोड के साथ. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह. वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह.